نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم ربنا زدنا علما اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين يا رب العالمين. سورة الحج 31 سے حنفاء حنفاء جو ہے اس کا مطلب ہوتا ہے یکسو ہو جانا مخلص ہو جانا ایک طرف ہو جانا حُنَفَاءَ يَكْسُو ہو کر ایک طرف ہو کر لِلَّهِ اللہ کے لیے لی ساتھ الگ سے ہے وہ حرف ہے اور اللہ کیا ہے اسم لی کے لیے اللہ ہی اللہ کے اب دیکھیں آپ کو آہستہ آہستہ اندازہ ہوگا گرامر کا بہت زیادہ فائدہ ہے آپ کو ٹرانسلیشن میں آپ کو لفظ سمجھنے میں مزہ آئے گا آپ کو پتہ چلے گا کہ اصل لفظ کیا ہے اس کے ساتھ ملے ہوئے جو ہوتے ہیں ان کا کیا ترجمہ ہے تو لِلَّهِ اصل میں دو ایک حرف اور ایک اسم سے مل کر بنا ہے لل لی اور اللہ تو لام زیر لی کا مطلب عربی لینگویج میں کے لیے ہوتا ہے اور اللہ اللہ للہ اللہ کے لیے غیر نہ مشرکین شریک کرنے والے بھی ساتھ ہی اس کے یہ بھی دو حروف ایک ضمیر ہے اور ایک حرف ہے بھی ساتھ اس کے اللہ کے لیے شریک یعنی یکسو ہو کر اللہ کے لیے نہ کہ تم دوسروں کو اس کے ساتھ شریک کرو اور یہ پیچھے والی جو آیت ہے نا اس کے ساتھ اس کو ملایا جا رہا ہے کہ جو لوگ اللہ تعالیٰ کی حرمتوں کی تعظیم کرتے ہیں تو وہ اس حال میں ہوتے ہیں کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتے وَمَن يُشْرِك وَمَن اور جو یُشْرِک شرک کرے گا بِاللَّهِ بَاسَاتْ اللَّهِ اللَّهِ کے فَاتُو کا گویا گویا مین جیسا کہ ٹھیک ہے فا تو کا جیسا کہ یا گویا انما کے فک انما تو گویا کے خر وہ گر پڑا من السماء آسمان سے فا پھر تخفتہ اچک لیتے ہیں ہو اسے کسے اس بندے کو ومن یشرک جو شرک کرے گا تو ہو جو ضمیر ہے وہ کس طرف لوٹ کے جا رہی ہے وہ ہمیں یشرک کی طرف یشرک جو شرک کرے گا پھر اچک لیتے ہیں اسے الطیر پرندے او یا تہوی گرا دیتی ہے بھی اسے الریح ہوا فی مکان کسی جگہ میں سحیق دور دراز کی اچھا اب ہم پڑھنے لگے ہیں مزید اس کی ڈیٹیل یعنی جو لوگ تمام عبودوں سے ہٹ کر صرف اللہ کی عبادت کرتے ہیں اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتے ان کو یہاں پہ کیا کہا گیا حنفاء اور یہ صفت اللہ تعالیٰ قرآن کے اندر ابراہیم علیہ السلام کے لیے لاتے ہیں کہ وہ حنیف تھے حنیف مسلم وما کان من المشرکین وہ یکسو تھے وہ مخلص تھے لیکن جو شخص توحید پر قائم ہوتا ہے وہ بلندی اور عزت و شرف حاصل کرتا ہے ایسی عزت گویا کہ وہ آسمان پر ہے ایک اللہ کی عبادت جو کرتا ہے اسی کا جو حکم مانتا ہے تو جب اس نے شرک کیا جب انسان شرک کرتا ہے اللہ کے ساتھ دوسروں کو بھی شریک بنا لیتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ مثال سے بتا رہے ہیں کہ گویا کہ وہ بلندی سے نیچے گر گیا اور جب وہ بلندی سے نیچے گرتا ہے تو پرندے راستے میں ہی اسے اچک لیتے ہیں یعنی وہ بتوں کے پجاریوں یا ان زندہ یا مردہ پیروں بزرگوں کے مجاوروں کے ہتھے چڑھ جاتا ہے اور جنہیں ان پیروں بزرگوں کو خدا بنا رکھا ہوتا ہے ٹھیک ہے ہتھے چڑھ جاتا ہے اور پھر وہ اسے استعمال کرتے ہیں کبھی کسی مقصد کے لیے کبھی کسی مقصد کے لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو لوگ اس جانب جاتے ہیں بعض اوقات ضائع ہو جاتے ہیں نا
ठीक है, तो वो जो अपने जहाँ जिनकी पूजा करता है, जिनकी इबादत करता है, जिनको अल्लाह के साथ शरीक ठहराता है, आसमान से नीचे गिर जाता है, परिंदे उसे खा लेते हैं, उचक लेते हैं। वो परिंदे कौन होते हैं? मिसाल तौहीद किस किस को साथ दी गई है? जो उसके पहले से फॉलोअर्स होते हैं, वो पकड़ कर उसकी उसका ब्रेन वॉश कर देते हैं और उसे पूरे का पूरा अपने कंट्रोल में कर लेते हैं। उसके बाद कहा है कि अगर वो ना भी पकड़े, यानी वो मजावर, वो फॉलोअर्स उसको ना भी पकड़े, वो बंदा ना शिर्क की तरफ जाए, लेकिन वो क्या करता है कि हवा से बहुत दूर जगह पर जाकर गिर जाता है। यानी अगर किसी के काबू में नहीं आता, अल्लाह से तो बदजन हो चुका है वो, फिर इसकी जो ख्वाहिश है इसको बहुत दूर गहरी खाई में जा गिरा देती है। ना वो अल्लाह को मानता है, ना वो पीरों फकीरों बुतों को मुशरिकों मुशरिक के साथ खड़े होता है, यानी वो मुनकिर हो जाता है। उसको एथिस्ट जो होते हैं ना, वो किसी को भी नहीं मानते। तो दोनों सूरतों में बचना मुमकिन नहीं है। अगर आप शिर्क वगैरह की तरफ जाते हैं तो वो भी आपके लिए आपको जहन्नम तक ले जाता है। और जो मुनकिर होता है, जो किसी को भी नहीं मानता, अल्लाह को भी नहीं मानता, बुतों को भी नहीं मानता, दोस्तों को भी नहीं मानता, किसी को भी नहीं मानता, तो बेदीन हो जाता है, उसको कोई दीन नहीं होता, स्वाबी हो जाता है, तो अल्लाह उसके लिए भी कोई गुंजाइश नहीं होती। तो दोनों सूरतों में नुकसान है। अगर कोई बीमार हो तो किसी से दम करवाना जायज होता है, अगर वो दम शरी तरीके के साथ करवाया जाए। ठीक है, ये सवाल पूछा है किसी ने, अगर दम शरी तरीके से, शरीयत में दम का क्या मतलब है? कुरान पढ़ना या अल्लाह के रसूल ने जो दुआएं बताई हैं उनके जरिए जो वो पढ़ रहा है, उसमें किसी के साथ शिरक ना हो और गैर शरी काम ना हो, यानी शरीयत के अंदर, क्योंकि दम करना तो जायज है। और ये तो हमें हदीस में मिलता है कि अल्लाह के नबी सल्लम फातिहा पढ़कर दम किया करते थे, अपने सहाबा को इवन कि डंग का दम भी करते थे। और ठीक है, तो दम की इजाजत है, लेकिन एक चीज जहन में रखना है कि दम की परमिशन अल्लाह ताला ने दी हुई है, लेकिन जो लोग बेहिसाब जन्नत में जाएंगे ना, वो एक जायज काम छोड़े होंगे। वो कौन से लोग होंगे? जो दम नहीं करवाते होंगे। यानी दम की इजाजत है, लेकिन अगर कोई इंसान सब्र करता है, दम नहीं करवाता ना, तो वो बेहिसाब जन्नत में जाने वाले लोगों में शामिल हो जाता है। बाकी शरीयत के अंडर रहकर जादू का, काले इल्म का कुछ तरह को दम कर रहा हो, ठीक है, तो आप कोशिश करें कि जो लोग कुरान पढ़ते हैं या कुरान के जरिए या दुआओं के जरिए दम करते हैं, उनके पास जाया जाए। अपने आप को जाया ना करें उन लोगों के पास लेके जाकर जो गैर शरी काम करते हैं, जो औरतों को हाथ लगाते हैं, औरतों के साथ अकेले मिलते हैं और उल्टा कुरान पढ़ते हैं, तावीज देते हैं पहनने के लिए, पीने के लिए। आप बेहतर तो ये कि सुबह शाम के असकार करके खुद दम करें। अगर आपको नहीं फर्क नजर आ रहा तो आप किसी से करवाएं, लेकिन ऐसे काम नहीं करवाने कि जिससे शरीयत के अंदर, यानी बिदात में जो आते हैं, शिर्क में आते हैं, जैसे काला धागा बांधना जी, ये सब चीजें जो होती हैं। दम बस आप फूंक मरवाएं, पानी वगैरह वो दम करके दें, वो पिए, और आपको पढ़ने के लिए कुछ दें तो वो करें। इससे बढ़ के कोई चीज नहीं है। ठीक है कि फलां जगह पे जाकर आप इतने ज्यादा ये इतने नफल पढ़ें, या फलां जगह पे जाएं इतनी दूर, वहां जाके आप सलाम पेश करें, सलामी पेश करें, वहां पे ये करें, तो ये सारी चीजें जो है ना शिर्क के जुमरे में आ जाती हैं। क्योंकि हम अल्लाह ताला से मांगने की बजाय, अल्लाह पे यकीन रखने की बजाय दूसरों पर बिलीव करने लगते हैं। तो यकीन अल्लाह पे हो, बस ये है कि किसी से दुआ करवा लेना, किसी अल्लाह के नेक बंदे से, ठीक है। कल किसी ने पूछा था कि बरसी का, बरसी देखिए ये भी एक नई चीज है। एक नई चीज है ना, तो ये भी हमारे दीन का हिस्सा नहीं है। आप वैसे किसी दिन जो फोत हुआ ना, उसके नाम के लिए देग बनवाई और लोगों को खिला दी, लेकिन जब ये हम प्रॉपर इस तरह से सवाब की नीयत से एक रिचुअल समझ के करने लगते हैं ना, तो फिर वो बिदात में चीजें आना शुरू हो जाती हैं। ठीक है, तो कुरान
खाने पर कुरान पढ़ना ये भी इसका कॉन्सेप्ट नहीं है, ये बिदत में से आ जाता है। खाने पे बिस्मिल्लाह, अल्लाह के नबी सल्लम ने कभी भी खाने में कुरान नहीं पढ़ा। आप अहादीस निकाल के देखें, खाना सामने रख के कुरान नहीं पढ़ा, कुरान नहीं रीड किया, हाँ बिस्मिल्लाह पढ़ी और खाना खा लिया। तो ये चीज कॉन्सेप्ट नहीं है कि खाने में कुरान पढ़ेंगे तो फिर खाने से हमें अजर सवाब मिलेगा। जब ये चीज नहीं ना है हमारे दीन के अंदर, तो हमें ये नहीं करनी चाहिए। हाँ, इसका एक और तरीका ये है कि आप अगर अजर सवाब वाकई अजर सवाब की नीयत से करना चाहते हैं, क्या करें कि आप एक देग बनवाए, तो किसी, आपको कल भी बताया था कि गरीब लोगों को जाके खिला दे, सदका लेना ना, तो सदका किन को लगता है आप ये बताएं, सदका किन को दिया जाता है? गुराबा को सदका दिया जाता है, अमीर लोगों को तो नहीं सदका दिया जाता। तो रिश्तेदारों को जो आप खाना खिलाते हैं ना, वो आपकी सिला रहमी में आ जाती है चीज की, आपने जैसे दावत की किसी की, वो सदका अगर आपने देना है तो सदका मुस्तहिक लोगों को दिया जाता है, अजर फिर उसका पहुंचेगा। ये भी अपने माइंड में चीज रखनी है, चाहे वो कोई, आप अपने किसी गरीब रिश्तेदार को पकड़े, उसको दे दें पैसे, उसको एक महीने का राशन डलवा दे, कितनी खूबसूरत ये चीज है ना। एक दिन खाना खिलाने की बजाय एक किसी एक घराने का पूरे महीने का, आई थिंक अगर आप एक देग बनवाते, एक देग बनवाए तो कम से कम 7,000 प्लस आपकी अमाउंट, इससे ज्यादा है, मुझे भी रेट का नहीं पता, 8,000 तक। और घर में मजीद जब मेहमान आते हैं, सारी चीजें डाल के आपको तकरीबन काफी खर्चा हो जाता है। आप किसी दो तीन घरानों को ढूंढे, चाहे हर साल बात कर ले, अगर आप साल बाद ही अजर पहुंचाना चाहते हैं तो क्या करें, दो तीन घरानों को ढूंढे, उनको जाके राशन ले दिया एक पूरे महीने का, और कहा कि मेरी अम्मी के लिए दुआ कर दीजिएगा, अल्लाह ताला उनकी जो अगली मंजिलें हैं वो आसान कर दे। या फिर कहीं पे उनके नान की मस्जिद बनवा दी, कहीं पे उनके लिए पानी का जो है ना लगवा दिया, कि चले अल्लाह ताला मेरी इस अमल की वजह से उनको अजर पहुंचाए। ठीक है, तो इंशाल्लाह इस तरह से करें ना, जो शरीयत के अंदर चीजें हैं ये है भी, इससे फायदा ज्यादा होता है। ज़ालिका ये है हुक्म अमल, और जो यो अज़ीम तादीम करेगा शाइर अल्लाह, अल्लाह की निशानियों की। शाइर जो है ये, इसको हम समझते हैं कि शाइरत उनकी जमा है शाइर, और जिससे किसी चीज का शऊर हो, निशानी यानी वो चीजें जो अल्लाह तआला ने अपनी अजमत का शऊर दिलाने के लिए मुकर्रर कर रखी हैं। तो जो शख्स इनकी तज़ीम करेगा, इसका बायस दिलों का तक्वा, यानी जिसके दिल में अल्लाह का डर होगा, फइन्हा मिन तक्वल कुलूब, कि जिसके दिल में अल्लाह का तक्वा, अल्लाह का खौफ होगा, वो ही इन अल्लाह की निशानियों की ताज़ीम करेगा। अब शायरुल्लाह से मुराद क्या है? हर वो चीज जिसकी ज़ियारत का अल्लाह ने हुक्म दिया, यानी इसमें हज का कोई अमल करने का अल्लाह ताला ने हुक्म दिया, जैसे कुर्बानी के जानवर भी शायरुल्लाह में दाखिल हो जाते हैं। वल अगली सूरत हज आय 36 में आप पढ़ेंगे, वल बुदना जअलनाहा लकुम मिन शाइरिल्लाह, कि कुर्बानी के बड़े जानवर हमने इन्हें तुम्हारे लिए अल्लाह की निशानियों से बनाया, यानी इनकी ताज़ीम का ये मतलब है कि इनके आते हुए इन्हें कोई नुकसान ना पहुंचाया जाए, जानवर कीमती खरीदें, ऐबदार जानवर ना खरीदें, इन पे झोल अच्छी डालें, इन्हें खूब खिलाएं पिलाएं, सजा के रखें, गले में कलादा डालने से जाहिर है कि ये हम अनाउंस कर देते हैं, तो मजबूरी के बगैर इन पे सवारी ना करें। तो अब ये है कि शाइरुल्लाह कोई भी होंगे ना, हज के अरकान में से या वैसे भी, जो अल्लाह ताला ने अल्लाह की मेन मेन बात, जैसे मस्जिद भी आ जाती है इसी के अंदर, तो उनकी तज़ीम करनी है हमें। जो वही अभी तो हज का पॉइंट, हज का टॉपिक है, तो इस वजह से उसके पॉइंट ऑफ व्यू से हम देखते हैं कि जितनी भी अल्लाह ताला ने जगह रखी है, हर वो चीज़ जिसकी ज़ियारत का अल्लाह ने हुक्म दिया, हना काबा है, मुजदलिफा और मीना, फिर कंकर मारना, और ये सब चीज़ें जो अल्लाह ने रुकन बना दी है ना, इनकी इज्जत और तकरीम करना, और दूसरी चीज कुर्बानी का जानवर भी इसके अंदर आ जाएगा। लकुम फीहा, तुम्हारे लिए इसमें, किसमें, इस जानवर में, मुनाफिउ, कुछ फायदे हैं,
इला अजली मुसम्मा, एक वक्त तक जो मुकरर है। तुम फिर महिल्लुहा, हलाल होने की जगह उनकी, इल बैती, बै उस घर की तरफ है, अल अतीक जो कदीम है। यानी फायदों से मुराद उनकी सवारी करना, उनका दूध पीना, उनसे नस्ल और ऊन हासिल करना, इस तरह उनकी गोबर वगैरह को ईंधन या खाद के तौर पर इस्तेमाल करना। तो मुशरिकीन जिस तरह कुर्बानी का गोश्त नहीं खाते थे ना, इसी तरह कुर्बानी के जानवरों से ऊन, दूध या सवारी वगैरह का फायदा उठाना भी नहीं मुनासिब समझते थे, जायज नहीं समझते थे। और कुछ हजरात अभी भी ये कहते हैं कि कुर्बानी के जानवरों से उस वक्त तक फायदा उठाया जा सकता है जब तक इन्हें कुर्बानी के लिए अनाउंस ना कर दी जाए, यानी उसके लिए फिक्स ना कर दी जाए कि ये कुर्बानी का जानवर है। जब हम अनाउंस कर दें उसके बाद जानवर पर ना सवारी करें, ना दूध पिए, ना इससे फायदा उठाएं, लेकिन ये बात दुरुस्त नहीं है। अहादीस से हमें पता चलता है कि कुर्बानी के लिए जानवर अनाउंस हो भी जाए फिर भी हम उसे फायदा उठा सकते हैं, इतना ज्यादा नहीं लेकिन इतना कि जिससे उसको खुद भी नुकसान ना पहुंचे। जैसे कि सही मुस्लिम और सही बुखारी के अंदर एक हदीस है, अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत की जाती है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आदमी को एक जो है कुर्बानी के लिए जो ऊंट है उसको हांकर ले जाते हुए देखा, तो फरमाया इस पर सवार हो जाओ। उसने कहा ऐ अल्लाह के नबी, ये बदना है, यानी जो जानवर है ना, जो जानवर अनाउंस कर दिया जाता है कुर्बानी के लिए, तो बुद यानी बड़े जानवर, कुर्बानी के जो जानवर होते हैं ना, बादानूर और आगे हे भी, ठीक है। तो कहा फकौला इन्नहा बदना, के अल्लाह के नबी ये तो बदना है, कुर्बानी के लिए इसको मैंने अनाउंस कर दिया। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इस पर सवार हो जाओ। इसने फिर कहा कौला इन्नहा बदना तुन, ये तो बदना है, फरमाया इस पर सवार हो जाओ, अफसोस हो तुम पर। मजीद इसमें इस हदीस के आगे बयान करते हैं जाबिर रजी अल्लाह अन्हु की एक और हदीस है जिसमें सही मुस्लिम में क्या आप ने फरमाया इस पर इस तरह सवार हो जाओ कि इसे तकलीफ न दो जब तुम्हें इसकी जरूरत पड़ जाए, यहाँ तक कि तुम्हें कोई और सवारी मिल जाए, यानी जरूरत के वक्त इसको इस्तेमाल करो, शौकिया ना करो, इसको तकलीफ ना पहुंचाओ। फिर इसी तरह एक और कौल है जिसमें हद अली से सनद नकल की जाती है कि इसका दूध सिर्फ इतना पियो जो इसके बच्चे से जायद हो, और जब यौम नहर हो तो इससे और इसके बच्चे को जिबा कर दो। इससे पता चलता है कि कुर्बानी के जानवर से फायदा उठाया जा सकता है, इतना ज्यादा नहीं लेकिन मुनासिब फायदा कुर्बानी के जानवर से उठाया जा सकता है। ये मुशरिकीन की तर्दीद की गई है क्योंकि वो कुर्बानी के जानवर से फायदा नहीं उठाते थे। समझ आ गई है ना? सुम ये मसाइल हैं, इनको समझना आपने, और जो न्यू भी है ना उनको थोड़ा सा टफ लगेगा इसलिए भी क्योंकि उन्होंने पहले मसाइल नहीं पढ़े। पहले 10 पारों में इस तरह के मसाइल सारे हम पढ़ के आए हैं, अभी फिर ये मसाइल कुछ कुछ आते हैं अंदर अंदर, सूरत नूर के अंदर आएंगे कुछ मसाइल इंशाल्लाह। तो अभी तो सूरत हज चल रही है ना, तो इसके अंदर आपके हज से रिलेटेड जो है जितने भी मसाइल अल्लाह सुब्हान ताला ने हमें सिखाए हैं वो बता दी गई। सुम्मा महिल्लुहा इलल बैत अल अतीक, महिल्लुहा उतरने की जगह, हलाल होने की जगह से मुराद ये है कि जहाँ आखिर कुर्बानी के जानवर को पहुंचना है नखरियां जिबा होने के लिए, तो वो क्या है? बैत अल अतीक, बैतुन अतीक मुराद काबा। और इससे मुराद क्या है? हरमे काबा। अब ये देखें कि काबा में तो नहीं ना कुर्बानी की जाती, कुर्बानी तो उसके बाहर की जाती है, तो पूरे मक्का या मीना में जहां भी कुर्बानी की जाए वहां पे उस वो चीज दुरुस्त है। इसके बारे में हदीस में आता है अबू दाऊद की जाबिर बिन अब्दुल्ला रजी अल्लाह अन्हुमा से रिवायत की जाती है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अरफा पूरा वकूफ की जगह है और मीना पूरा नहर की जगह है और मुजदलिफा पूरा वकूफ की जगह है, मक्का की तमाम सड़कें रास्ता हैं और नहर की जगह है। यानी वैसे हाईलाइट किया गया है कि उस घर की तरफ
उससे मुराद उसके इर्द गिर्द जो भी सराउंडिंग्स में जहां जहां भी हम वो जानवर जिबा होते हैं वो उसी के अंदर आ जाता है। काबा के पास तो नहीं, मस्जिद हराम के अंदर काबे में तो नहीं जाके जिबा किया जाएंगे ना, तो मुराद इससे वो इलाका है। वरिकुल्ली और वास्ते हर उम्मत इन उम्मत के जालना मुकर्रर किया हमने मां सकन कुर्बानी करना लियत करूं ताकि वो जिक्र करे इस्मल्लाही नाम अल्लाह का आला उस पर माँ जो रज़क़हुम उसने रिस्क दिया उन्हें मिन बहीमतिल अनामी चौपायों में से मवेशियों के फ़इलाहुकुम फा तो इलाहु इलाहकुम तुम्हारा इलाहुन इलाह है वाहिदुन एक ही फलहु तो उसी के लिए है अस्लिमु तुम उसी के लिए फरमा बरदार हो जाओ वबशिरिल मुखबितीन और खुशखबरी दे दीजिए मुखबितीन आजजी करने वालों को। मन सकन के तीन मीनिंग्स हो सकते हैं, इबादत भी, इबादत की जगह भी और कुर्बानी भी। तो आखिरी मतलब जो है ज्यादा मुनासिब समझा गया है कुर्बानी का, क्योंकि आगे जानवरों पर अल्लाह का नाम लेने का जिक्र किया जा रहा है। आप देखिए ना, कुरान अरबी जुबान के अंदर एक वर्ड के सैकड़ों मीनिंग्स होते हैं, हमने उस मीनिंग को सिलेक्ट कैसे करना होता है सैक उस बा के हवाले से। और बाज़ुकात हरफ अज़दाद भी होते हैं कि एक मीनिंग के अपोजिट मीनिंग्स होते हैं एक लफ्ज के, जैसे खरीदना और बेचना दोनों के लिए एक ही लफ्ज इस्तेमाल होता है। तो जहाँ पे हम देखेंगे हम कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से उसकी ट्रांसलेशन करेंगे, तो उसको समझने के लिए हमें ग्रामर की जरूरत होती है। अब यहाँ पे कहा जा रहा है कि अल्लाह ताला के लिए बतौर नियाज कुर्बानी करना तमाम आसमानी शरीकों के निज़ाम इबादत का एक लाजमी जुज रहा है। इस्लाम में इसको बतौर इबादत मुकर्रर किया गया, इसमें हाजी हो या गैर हाजी सबको कुर्बानी करने का हुक्म है। सही बुखारी में अनस रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सींगों वाले दो चितकबरे मेंढे कुर्बान किए और मैंने आप सल्लम को देखा कि आपने क्या किया, आप उनके पहलों पर अपना पाँव रखा हुआ आपने और क्या पढ़े हैं बिस्मिल्लाह ही वल्लाहु अकबर, ये पढ़ के आपने उन दोनों को ज़बह कर दिया। ठीक है, तो अब यहाँ पे आपने ये चीज याद रखनी है कि जब कुर्बानी का जानवर ज़िबा करना है तो क्या पढ़ना है बिस्मिल्लाह ही वल्लाहु अकबर, यही है लियत कुरु स्मल्लाह कि जब कुर्बानी का जानवर ज़िबा करो तो उस पे अल्लाह का जिक्र करो अल्लाह का नाम। अब यहाँ पे देखें सिर्फ इतना कहना अल्लाह का नाम लो, तो अल्लाह के नाम लेने से मुराद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुकाम करके दिखा दिया। अब अल्लाह के रसूल ने वहां पे कुरान तो नहीं पढ़ा ना, समझ रहे हैं ना आप बात को, तो हमने नबी सल्लम के अमल को भी देखना होता है। ठीक है, अब देखिए अल्लाह के रसूल सल्लम ने 5 नमाजें पढ़ी, 6 पढ़ी, अगर हम फर्जी नमाजों में 7 कर लेते तो बिदत आ जाएगी ना, एक एक्स्ट्रा नमाज होगा तो अजर, मतलब होगा तो अच्छा काम है ना, होगा तो ऐसा काम के जिससे आप कह सकते हैं मुझसे बुरा काम, लेकिन रसूलुल्लाह से बढ़कर जो काम किया जाए वो बिदत में आ जाता है, दीन में नई चीज ईजाद करने में। मसलन अल्लाह के रसूल के पास 3 आदमी हैं, एक ने कहा मैं सारी रात रोजे रखूंगा और सॉरी सारी रात इबादत करूंगा, और एक ने कहा मैं दिन भर रोजे रखूंगा कभी भी रोजा नहीं इफ्तार करूंगा, और दूसरे तीसरे ने कहा कि मैं शादी नहीं करूंगा। अल्लाह के रसूल सल्लम आए, गुस्सा किया, बहुत गुस्सा किया, हालांकि क्या रोजे रखना गुस्से का काम है, क्या नमाज पढ़ना गलत काम है, ठीक है नहीं ना गलत काम। तो अल्लाह के रसूल ने गुस्सा किया और कहा क्या मैं रोजे भी रखता हूँ इफ्तार भी करता हूँ नमाजें पढ़ता भी हूँ सोता भी हूँ मैंने शादियां भी की हुई हैं, क्या तुम मुझसे आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हो? तो वो काम जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया बस हमने वो करना है इबादात के इतबार से। अब कुछ लोग इसमें गलत तावील निकालते हैं, कहते हैं अच्छा अल्लाह के रसूल सल्लम के दौर में तो ये पंखा भी नहीं था, फिर तो डॉक्टर्स भी नहीं थे, हॉस्पिटल भी नहीं था, ऑपरेशन भी नहीं होते थे, अब प्रेड भी नहीं किया जाता था, तो ये चीजें आप क्यों इस्तेमाल करते हैं?
बात यह है कि दो तरह की चीजें होती हैं, एक वो चीज जिससे हमें इबादत समझ के करते हैं, ठीक है, इबादत अजर की नीयत से, सवाब की नीयत से, दीन का हिस्सा समझकर, और दूसरा वो काम जो हमारी जरूरत है, जिसका अजर सवाब से कोई लेन देन नहीं है, ठीक है। तो उन वसाइल को, उन जराय को तुम इस्तेमाल कर सकते हैं, हम कौन सा उसे इबादत समझ के कर रहे हैं, तो जो काम इबादत के जुमरे में आता है, अकीदे के जुमरे में आता है, ठीक है, वो तो फिक्स्ड हो गई है। अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नियमती, दीन में इजाफा नहीं किया जा सकता, दुनिया में तरक्की जरूरी है। उमर रजी अल्लाह अनु के दौर में कितनी चीजें आई थी हुकूमत के अंदर, वो अल्लाह के रसूल सल्लम के दौर में तो नहीं थी, उनके अंदर समझ बूझ, हमारे से पहले नहरें बनी और क्लर्क्स और ये सारी जो फौजी निजाम हम देखते हैं, किसने सबसे पहले शुरू किया था, उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु ने, तो वो तो ज्यादा समझदार थे ना, तो उन्होंने तो नहीं सोचा कि ये अल्लाह के सुलसन की जैसे जिंदगी थे हम वैसे ही गुजारे। बात है कि दीन के अंदर, दीन मतलब इबादात के अंदर, जिसका ताल्लुक अजर व सवाब से है, उस काम के अंदर हम खुद से कोई चीज ऐड नहीं करें, ऐड करेंगे तो वो बिदत है, और बिदत गुमराही है। वो हम फ्राइज में करें या किसी भी चीज में करें। हाँ जी, तो इसीलिए ये बात जो भी आपने की ना कि कुरान ही तो पढ़ा जाता है, तो अल्लाह के रसूल सल्लम ने ऐसा नहीं किया, और ना ही इसका कोई अजर बताया, और ना ही ये तरीका सहाबा का रहा, और ना ही कुर्बानी के जानवर पर। हम लोगों के यहाँ तो ऐसा होता है कि हम लोग अभी देखिए, अल्लाह ताला ने मुशरिकीन के पॉइंट ऑफ व्यू से बात की ना कि वो लोग क्या करते हैं कि अल्लाह ताला का जिक्र नहीं करते कुर्बानी के जानवर पर, और आज हम लोग भी ऐसे ही करते हैं, क्या करते हैं कि कुर्बानी करते हैं और ईद उल अजहा पर, और उसको क्या कह देते हैं, अब्दुल कादर जिलानी की 11वीं करार देकर उनके नाम खत्म दे देते हैं, और फिर उसको गोश्त को बांट देते हैं, यानी कुर्बानी करके भी उसको उसके अंदर शरीक ठहरा लेते हैं, गैरुल्लाह का नाम ले लेते हैं, उस पर भी जो है जो तरीका शरीयत वाला, शरीयत का तरीका क्या है, आपने सिर्फ बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर पढ़ना है, और अल्लाह के रसूल का तरीका ये रहा, जानवर को जिबा करना है, लोगों में बांटना है, खुद खाना है, रिश्तेदारों को देना है, गुराबा को देना है, बस काफी हो गया। इससे एक्स्ट्रा जो भी करेंगे, देखिए ना एक इबादत है ना, तो ये इबादत के अंदर कोई नई चीज ऐड करेंगे तो वो बिदत आ जाएगी। बस आपने थोड़ा सा इस पॉइंट को समझने की कोशिश करनी है, तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपको जरूर वो उस पॉइंट तक पहुंचा देते हैं जो सिरात मुस्तकीम है। फइलाहुकुम इलाहुन वाहिद, इलाह तुम्हारा एक ही इलाह है, फलहु अस्लिमु, तो उसी के लिए फरमाबरदार हो जाओ, उसके अलावा दूसरों को अपनी इबादात में शरीक ना ठहराओ, उसके फरमाबरदार हो जाओ, पूरी तरह उसके सबूत कर दो अपने आप को, अपनी हर इबादत जिसमें कुर्बानी भी है सिर्फ उसके लिए करो, और किसी के लिए करोगे तो ही उसकी इबादत में शिर्क के मुजरिम ठहरोगे। वबशिरिल मुखबितीन, खबतुन का मतलब होता है खाबाता का नीची जगह को कहते हैं, और मुखबित का मतलब नीची जगह में चलने वाला, तो ये लफ्ज इस्तारा के तौर पर इस्तेमाल किया गया तवाज़ी और आजजी के लिए, कि अल मुखबितीन, आजजी करने वालों को, जो बहुत झुकने वाले हैं, सिर्फ अल्लाह को ही रब समझने वाले हैं, तो इनकी इनको आजजी की बिशारत दी जा रही है कि अल्लाह के हजूर आजजी ही आजजी है, जरा भर तकब्बुर नहीं इनका। तो यहाँ मुराद हाजर उमरे के लिए आने वाले लोग हैं, कि कफन जैसे उन्होंने दो अनसरी चादरें ओढ़ी होती हैं, नंगे सर होते हैं, और लबैक की सदाएं, मीना, मुज़दलिफा, अरफात में वकूफ, उनकी तवाफ, सई, उनकी कुर्बानियां, हर चीज से जाहिर हो रहा होता है कि वो मुकम्मल अल्लाह के सामने पामाल हो चुके हैं, आजजी उनके अंदर आ चुकी है, और वो अल्लाह की रजा के लिए सब कुछ कर रहे हैं, मुश्किलात तकलीफें बर्दाश्त करते हैं, तो अल्लाह ने उनको मुखबितीन कह दिया। और बशीर मुखबितीन, जो ये सब अल्लाह के पॉइंट, अल्लाह की मर्जी, अल्लाह के ऑर्डर, नबी सल्लम की सुन्नत के मुताबिक करता है, वो वही बंदा है जो अपने नफ्स को या लोगों की बातों को पसे पुश डालकर अल्लाह के लिए यकसू हो जाता है, उसको मुखबितीन कहा। और खुशखबरी यानी उनको जो अल्लाह इनाम देंगे उसके तो फिर क्या ही कहने, हज करने के बाद तो
इंसान ऐसा रहता है जैसे आज ही पैदा हुआ, तो वो तभी होगा ना आज पैदा जब वो काम करेगा जो अल्लाह और उसके रसूल ने उसको सिखाए बताए, खुद कोई चीज ऐड नहीं करेगा। बस ये चीज हमेशा याद रखनी है। अल्लाह हम सबको दीन को समझने की तौफीक दे, हमें शिर्क की गलाजत से पाक करे, हमें अपने लिए यकसू कर दे। शिर्क राई के दाने के बराबर भी होगा तो बाकी नेकियां जितनी मर्जी हों जन्नत की खुशबू भी नहीं आएगी। अल्लाह हमसे भी शिर्क को दूर करे, हमारे साथ रहने वाले जो रिश्तेदार हैं हमारे बहुत करीबी या दूर दराज के दोस्त अहबाब, अल्लाह सबको शिर्क की गलाजत से पाक करें। सबके लिए दुआ जरूर किया करें, खुद के लिए भी दूसरों के लिए भी। आप वो सोचें कि उम्मते मुहम्मदिया जन्नत में जाएगी कि जिसके दिल में शिर्क नहीं होगा ना, वो जिसके दिल में शिर्क होगा वो जन्नत में दाखिल नहीं हो सकेंगे। बाकी गुना अल्लाह माफ कर देंगे, शिर्क नहीं माफ करेंगे। तो अल्लाह से शदीद दुआ किया करें, अल्लाह हमें कभी भी शिर्क में इन्वॉल्व ना कीजिए और हमें बता दीजिए कि क्या क्या शिर्क है। अभी आपको अल्लाह बता रहे हैं ना तो उसको अपने लिए बोझ नहीं समझना। अगर पुरानी गलतियां की हैं तो अल्लाह से सॉरी कर लें और आइंदा के लिए अज़्म करें कि मैंने खुद को, अपनी नस्ल को, अपने रिश्तेदारों को शिर्क से बचाना है इंशाल्लाह। जी सवाल आप कीजिए, टाइम भी थोड़ा है तो कोशिश करें जल्दी हो जाए। इंशाल्लाह कोशिश करनी है अल्लाह ताला से और दुआ भी करनी है अपने लिए। क्योंकि जी अनम्यूट। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैम, चूंकि हम लोग यहाँ पे रहते हैं यूरोप साइड में, तो आजकल आपको पता है कि यहाँ पे वो क्रिसमस की सेलिब्रेशन चल रही हैं। जी। तो इन लोगों में एक चीज होती है कि ये चाहे आपको जानते हैं या नहीं जानते, आते जाते आपको हेलो हाय और वो विश करते हैं। और आजकल जो छुट्टियां हैं तो वो विश करते हैं कि हैव अ लवली हॉलीडे एंड मैरी क्रिसमस, एंड अनकॉन्शियसली मुंह से ऐसे निकल जाता है कि सेम टू यू। हम मकसद ये नहीं होता उनको क्रिसमस विश करने का, मकसद ये होता है कि मतलब आपने कहा कि आपकी हॉलीडेज अच्छी गुजरे तो आप हम भी आपके लिए यही चाहते हैं। तो मतलब मैं ये पूछना चाह रही हूँ कि क्या वो भी मतलब नौज बिला हम उनको वो क्रिसमस की तो वो नहीं दे रहे, हमारी वो इंटेंशंस तो नहीं है, लेकिन अनकॉन्शियसली ये निकल जाना कि सेम टू यू, जबकि नियत अल्लाह जानता है कि हमारे दिल में क्या है। तो क्या वो शिर्क का कोई आंसर इसमें मौजूद है, ये मैं पूछना चाह रही थी आपसे। अच्छा, ठीक है। कोशिश करें कि आप सेम टू यू भी ना कहें, क्योंकि किसी ना किसी तरीके से हम उसकी उनकी तो नीयत ये है ना, तो ये उनको सपोर्ट करने में चीज आ जाएगी। ठीक है, आप उस उनको इग्नोर करें, आप वहां से जो है ना आगे बढ़ जाएं, ना कहें। लेकिन अगर बगैर सोचे समझे जुबान से अदा हो जाए तो फिर वो उस चीज पर नहीं होगा, क्योंकि हमारी नीयत भी नहीं है और हम पसंद भी नहीं करते। तो अगर हम देखिए नेकी बुराई को रोकने के 3 स्टेप्स बताएं, हाथ से और फिर जुबान से और नहीं तो दिल से बुरा जाने, तो दिल से बुरा जानने की लेवल पे है ना हम लोग, वहां पे हम कर भी नहीं सकते और कोशिश कर सकते हैं सीक्रेट किसी काम की। तो आप दिल से बुरा जानने का मतलब ये है कि जुबान से सपोर्ट भी ना करें। तो ये अगर हम सेम टू यू कहेंगे, अगर हमें इसी इजाजत मिल भी गई तो हम ये सपोर्ट चीज उनको सपोर्ट करने में हमारा आ जाएगा और कहीं ना कहीं हमारा भी वहां लिख दिया जाएगा। बेहतर ये है सेम टू यू भी नहीं कहीं, इग्नोर करके आगे बढ़े। इग्नोर करने से आपको अजर इंशाल्लाह जरूर मिलेगा। वाखिरु दावाना अनिलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।